अभी के लिए तो फिलहाल एक 5th जनरेशन के फाइटर जेट सबसे खतरनाक जेट माने जाते हैं। पर जरा ध्यान से देखो तो किसी भी 5th जनरेशन के फाइटर जेट में एक भी मिसाइल या बॉम्ब दिखाई नहीं देते, तो ये सबसे खतरनाक कैसे हुए? तो देखो, एक 5th जनरेशन का फाइटर जेट मेनली डिजाइन किया गया है उसके स्टेल्थी पर्पस की वजह से, ताकि वो रडार में विजिबल ना हो और हाई स्पीड से फ्लाई करते हुए दुश्मन को खत्म करके वापस भी आ जाए। तो अगर उनमें मिसाइल्स और बॉम्ब्स बाहर लगा दिया जाए तो उनकी स्टेल्थीनेस कम हो जाएगी, जिसकी वजह से वो रडार में इजीली विजिबल हो सकते हैं। तो 5th जनरेशन के फाइटर जेट्स में मिसाइल्स और बॉम्ब्स होते तो हैं, पर बाहर नहीं बल्कि उनके अंदर ही, ताकि उनकी स्टेल्थीनेस बनी रहे। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।